क्या आपने कभी सोचा है कि जब आप अपनी उंगलियों को फटकारते हैं तो वह पॉपिंग साउंड क्यों होती है? खैर, यह आपकी हड्डियों के टूटने की आवाज नहीं है। यह असल में आपके जोड़ में गैस बबल्स के फटने की आवाज है। जब आप अपनी उंगलियों को खींचते हैं तो जोड़ों के अंदर का दबाव घटता है, जिससे ये बबल्स बनते हैं और फिर फट जाते हैं। तो चिंता करने की कोई बात नहीं है, यह बस आपकी उंगलियों के अंदर एक छोटी सी बबल पार्टी है।